Good morning, students. How are you? I hope you all are fine. Student, today we will do words name. Okay, let's start. Firstly डालेंगे डेट 5 अगस्त 2021, डे थर्सडे, क्लास 1. एंड टुडेज टॉपिक इज बर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम. फर्स्टली लिखेंगे क्रो, CROW, क्रो. कौआ, EAGLE, ईगल. गरुण, KITE, काइट, पतंग. BUL, बुलबुल, बुलबुल होती है. ओके. PARROT, पैरट, पैरट तोता. OWL, आउल, आउल उल्लू. QUAIL, कोयल, कोयल होती है. DOVE, डब, डब होता भागता पक्षी. ओके बेटा, सेम हमने सामने रिपीट करना है. क्रो, ईगल, काइट, बुलबुल, सेम वर्ड्स ने हमने सामने रिपीट करने. ओके, इज दैट क्लियर?